જેમાં પહેલું તેરીહે કાવ્ય કા પ્રકાર ખાલી જગ્યા હૈ તો એમાં આવશે પ્રાર્થના કાવ્ય બીજું છે જીસ્મ શબ્દ કા અર્થ તો થશે શરીર ત્રીજું છે સબસે બળી વાળા કોણ હે તો એમાં આવશે ભગવાન चौथू से आसमान शब्द का विलोम शब्द विलोम मतलब विरोधार्थी तो धरती काव्य में संसार के लिए शब्द तो आपसे दुनिया छठू में ईश्वर के प्रति कौन सा भाव व्यक्त किया गया है तो आपसे कृतज्ञता का सातवू वे शब्द है जो सार्थक शब्द से पूर्व जोड़ने पर अर्थ में परिवर्तन लाता है तो जो पूर्व जोड़वा था तो सर्ग कहवा कहवा અને પાછળ જોડવાનો થાય ને તો એને પ્રત્યય કહેવાય જો પ્રત્યય વાળું છે 8મું મનુષ્યતા શબ્દ મે પ્રત્યય કોનસા હે તો પ્રત્યય મતલબ જો આ મનુષ્ય ની પાછળ તા લાગ્યું ને એને કહેવાય પ્રત્યય માટે માં જવાબ આવશે તા 9મું છે એસે શબ્દان જો શબ્દ કે અંત મે જોડતે હે પેલું પૂર્વમાં એટલે કે આગળ જોડતું તું આ અંતમાં જોડે અને નવો શબ્દ બને તેને કહેવાય પ્રત્યય 10મું છે હિન્દુ ધર્મ મે લોક લોક પ્રાર્થના કરને કહા જાતે હે તો માં આવશે मंदिर प्रश्न नंबर बीजो प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहलू किसकी कृपा से हमें शरीर और प्राण मिले हैं तो हमें ईश्वर की कृपा से शरीर और प्राण मिले हैं बीजू यह सारा संसार तेरा है ऐसा कवि ने क्यों कहा तो क्योंकि ईश्वर ने ही यह सारा संसार पृथ्वी आसमान एवं ब्रह्मांड की रचना की है ईश्वर ही इस संसार में सर्वोपरि है इसीलिए कवि ने यह सारा संसार तेरा है ऐसा कहा है प्रश्न नंबर त्री जो प्रश्नों के उत्तर लिखिए आप भगवान से क्या क्या मांगते हैं तो मैं भगवान से सभी जीवों के लिए शांति एवं स्वतंत्रता की मांग करूंगा और सभी जीवों का आवास और खाना मिल जाए ऐसी प्रार्थना मैं हर रोज करता हूँ प्रश्न नंबर जो तेरी मर्जी से ए मालिक हम इस दुनिया में आए हैं इस पंक्ति का भावार्थ स्पष्ट कीजिए तो इस पंक्ति में कभी ईश्वर से कहना चाहते हैं कि हे ईश्वर तेरी मर्जी से ही हमें यह जीवन जिस्म मिला है और हमारी रूह भी आपकी देन है हम तुम्हारी मर्जी से ही यह पर आए यानी जन्म ले पाए है इसीलिए हमारा मालिक तू है रिजू तू बड़ा मेहरबा ऐसा कवि ने किसे कहा है? तो तू बड़ा मेहरबान ऐसा कवि ने ईश्वर को कहा है क्योंकि ईश्वर ने ही सभी को जिस्म जा, और इस दुनिया में जन्म तो दिया है पर साथ साथ सभी को जीवन जीने के लिए खाना पानी एवं प्रकृति के तत्वों की भेंट यानी बक्सिस दी है इसीलिए कवि ने ईश्वर को तू बड़ा मेहरबान कहा है चौथो प्रश्न इस चित्र की मदद से कविता की रचना कीजिए तो जो नाना नाना छोकर है वरसाद मे रमे तो अपने कविता बनावी सरस मजा बारिश में बच्चे खुशी से उछलते कूदते रंग बिरंगे कपड़े पहने पानी में छप छप करते बारिश की बूंदों से खेलते बारिश का मजा लेते खुशियां मनाते और गीत नए गाते बारिश में बच्चे खेलते प्रश्न नंबर है। कविता को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए सरस मजा कविता कविता एना आधारों पर प्रश्न है जेवा पहला प्रश्न प्रकृति के हर एक स्वरूप में हमें ईश्वर की अद्भुत शक्ति के दर्शन होते है कौन सी पंक्ति का भावार्थ है तो सब में दिखे परमेश्वर की लीला अद्भुत अपरंपार। बीजू से सूर्य चंद्र उदाहरण के अनुसार कौन सी जोड़ कविता में नहीं है तो ध्यान मग्न नहीं है त्रीजु से बादल के लिए हम कविता में से कौन सा शब्द प्रयोग किया है तो मंडल शब्द प्रयोग किया है कविता को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए मैं चौथू कवि ने हमें ध्यान लगाकर क्या देखने के लिए कहा है तो कवि ने हमें ध्यान लगाकर हमारे जग की सुधराई को देखने के लिए कहा है क्योंकि जग की हर एक बात में आप ईश्वर की चतुराई और समझूती पाओगे इसीलिए हमें ध्यान लगाकर देखने को कहा है पांचवों कवि ने किसकी शोभा को अद्भुत कहा है और क्यों तो कवि ने सूर्य चंद्र एवं ईश्वर ने रची इस दुनिया को सुंदर अद्भुत कहा है क्योंकि सूर्य चंद्र रात दिन आते हैं और जग को और रजनी को रोशन करते हैं इसलिए प्रश्न नंबर छठो दो दो पर्याय लिखे ईश्वर का भगवान और खुदा फूल का कुसुम और पुष्प इस कविता में कौन से तत्व समाविष्ट है तो कविता में प्रकृति के नदी सरोवर सूर्य चंद्र तारामंडल मंडल वर्षा बिजली जैसे बहुत से तत्वों की बात की गई है यहाँ झील की बात है प्रश्न नंबर छ रेखांकित शब्दों का वचन बदलकर वाक्य फिर से लिखिए दरवाजा तो थसे दरवाजे उसने दरवाजे खोल दिए है तुम छाता लेकर जा रहे हो तो यहाँ छाता छाते तुम छाते लेकर जा रहे हो डाली तो डालिया झूल रही है मैं तो हम आज पाठशाला नहीं जाएंगे बच्चे तो बच्चा प्रार्थना करता है अपूर्ण काव्यों को पूर्ण कीजिए बहुत जरूरी होती शिक्षा सारे अवगुण धोती शिक्षा ज्ञान का सागर है शिक्षा जीवन का आधार है शिक्षा सच्चा मार्ग दिखाती शिक्षा भविष्य को उज्जवल बनाती शिक्षा प्रश्न नंबर आठ नीचे दिए गए शब्दों में उचित उपसर्ग एवं प्रत्यय जोड़कर नए शब्द बनाइए तो यहाँ अलगाड़वासे अज्ञान मानव पाचड़ता मानवता कुल पाचड़ इन लगाड़वा कुल अ लगाड़वा अहिंसा शानी पाचड़ दार शानदार प्रश्न नंबर नौ है निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ लिखिए तेरी मर्जी से मालिक हम इस दुनिया में आए हैं तेरी रहमत से हम सबने ये जिस्म ओझा पाए हैं तो अनु जवाब से मित्रों कविता की इस पंक्ति में कवि कहना चाहते हैं कि हे है मालिक तेरी मर्जी से हमने जिस्म और को पाया है तू अपनी नजर हम पर रखना किस हाल में है खबर

ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર દસ છે નિમ્નલિખિત કો શબ્દ ક્રમ ગોઠવીએ પેલા આવશે પછી આવશે ક્ષમા પછી આવશે ખુરશી પછી આવશે જંગલ સમાચાર ઓર શુદ્ધ તમને થશે કે સાહેબ ક થી એટલે કે કલમ ખડિયામાં ક્ષ તો સૌથી છેલ્લે છેલ્લે આવે પરંતુ મિત્રો ક પછી હંમેશા ક્ષ ને મૂકવામાં આવે ક્યારે શબ્દકોષમાં ગોઠવવાના હોય ત્યારે તો આ હતું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન ત્યાં હવે ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયો માં ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત